अगर मैं आपसे कहूँ कि आप ट्रेन से दुबई जा सकते हो तो शायद आप इस बात का यकीन ना करो, लेकिन ये सच में होने वाला है। दरअसल दुबई ने अरब महासागर में 2000 किलोमीटर लंबी टनल बनाने का फैसला किया है, जिसमें मुंबई से दुबई तक एक ट्रेन चलेगी और इस ट्रेन का सफर आप सिर्फ 2 घंटे में पूरा कर पाओगे और मुंबई से दुबई आप सिर्फ 2 घंटे में पहुंच जाओगे। साथ ही आप उस ट्रेन से यूएई की बाकी स्टेट में भी जा सकते हो। अगर इसके फायदे की बात की जाए तो इससे दुबई को काफी फायदा होने वाला है। साथ ही दुबई से कच्चा तेल इंडिया में लाना काफी आसान भी हो जाएगा, जिससे वो तेल हमें काफी सस्ता पड़ जाएगा। तो क्या आप इस ट्रेन में बैठकर दुबई जाना चाहोगे? कमेंट में जरूर बताइएगा।